हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है संदीप। आप देख रहे हो सैंड यूट्यूबर चैनल। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं ये 5K बोर्ड का रिव्यू करने वाला हूँ। ठीक है, तो पहले ही बता देता हूँ, ये बोर्ड मिनिमम 3030 DC पे चलता है, मैक्सिमम 200 250 050 मतलब 250 250 पे चलेगा। और इसमें बता देता हूँ, इसमें यहाँ पर एक DC सप्लाई देना होगा 12 0 12। ठीक है, और यहाँ पर भी एक DC सप्लाई देना होगा 0 12। तो अगर आप लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं 0 12, ये रेक्टिफायर बना हुआ है दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर डायरेक्ट AC ट्रांसफार्मर अगर लगाते हैं आप 0 12 का, तो यहाँ पर 0 12 देने का ज़रूरत नहीं है DC। ठीक है, तो जैसे कि मैंने यहाँ पर एक 12 वोल्ट 750 मिली एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगाया है इसमें। ठीक है, डायरेक्ट। और यहाँ पर दोस्तों हाई वोल्टेज देना होगा आप लोगों को, प्लस माइनस ग्राउंड। और ये स्पीकर आउटपुट है। और स्पीकर प्रोटेक्शन के लिए दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर 0 12 AC सप्लाई देना होगा। ठीक है, पीछे की साइड पे यहाँ पर 0 12 AC सप्लाई मैंने दिया है। अगर आप लोग DC देते हैं तो ये जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर के प्लस माइनस पे DC देना होगा 0 12। और यहाँ पर देखिए, ये सब LED है, ये पावर है, ये हमारा इंडिकेशन जो है सिग्नल का है, ये येलो है क्लिप का, और ये है पावर का ग्रीन। ठीक है, और यही सप्लाई है दोस्तों। और यहाँ पर बास्टेबल मैंने एक लगाया है। और ये स्पीकर प्रोटेक्शन के लिए मैंने 0 12 1 एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज़ किया है अलग से। और बाइसिंग के लिए 0 12 750 मिली एम्पियर। और जो मेन पावर सप्लाई वोल्टेज है वो मेरे पास अभी 50 050 है, तो इसके लिए मैं दिखा रहा हूँ, मतलब DC 65 065 होगा। तो इसी में ही मैं इसको चला के दिखा रहा हूँ आप लोगों को। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स वीडियो को देखते रहिए, और वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, और चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। ठीक है, और दोस्तों ये जो बोर्ड है ये 4 ओम पे आप लोगों को 5000 वाट देगा। 2 ओम पे बहुत ही ज़्यादा देगा दोस्तों, 6000 वाट चला जाएगा। पर इसका पावर सप्लाई, अगर आप लोग वोल्टेज इसको 80 DC देते हैं या फिर 100 DC देते हैं, तो एम्पियर आप लोगों को ज़्यादा करना होगा। सबसे बेस्ट तरीका है दोस्तों ये कि आप वोल्टेज 100 या फिर मैक्सिमम 150 के अंदर रखिए, और एम्पियर बहुत ज़्यादा कीजिए। ठीक है, 30 40 50 एम्पियर 60 एम्पियर। तो ये बोर्ड बढ़िया परफॉर्मेंस देगा, क्योंकि एकदम से हीट भी नहीं होगा और एकदम सेफली रन करेगा ये बोर्ड। ठीक है, और ये दोस्तों बढ़िया काम करता है। और 8 ओम पे ये दोस्तों 3000 वाट देगा। 8 ओम पे तीनों ओम सपोर्ट है, 2 ओम 4 ओम 8 ओम। ठीक है, ये बोर्ड दोस्तों आप लोगों को MT का जो एम्पलीफायर होता है उसमें लग जाता है, और CA20 CA19 जो होता है उसमें भी लग जाता है दोस्तों। उसका ट्रांसफार्मर भी सपोर्ट कर जाएगा। मैक्सिमम दोस्तों 200 पे अगर चलाते हैं तो एकदम बढ़िया सही रहेगा एकदम। उससे ज़्यादा वोल्टेज देते हैं तो ये हीट होने का चांस रहता है, पर हीट होता नहीं है। पर लॉन्ग टाइम अगर यूज़ करना चाहते हैं तो 200 मैक्सिमम देना होगा आप लोगों को। ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं देना है। और दोस्तों एक और बात, हाई वोल्टेज का ट्रांसफार्मर मैं लाऊंगा, पर थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों, क्योंकि ट्रांसफार्मर का रेट बहुत हाई हो गया है। तो एक 130 5000 वाट का ट्रांसफार्मर दोस्तों लगभग 15,000 रुपये का आ रहा है अभी। तो इतना मनी अभी नहीं है मेरे पास, तो जल्द ही जुगाड़ करके मैं लाऊंगा आप लोगों के लिए, और टेस्टिंग वीडियो डालूंगा ज़रूर। ठीक है, बट टाइम लगेगा। तो दोस्तों देखिए, इसको मैंने ऑन कर लिया है, और यहाँ पर मेरा ब्लूटूथ चल रहा है। ठीक है, मेरे मोबाइल से कनेक्ट है, और यहाँ पर मेरा 2 JBL कनेक्ट है दोस्तों 12 इंच का। ठीक है, तो यहाँ पर मैं सॉन्ग को प्ले करता हूँ। पता नहीं इस सॉन्ग पे कॉपीराइट आएगा कि नहीं, तो इसको मैं प्ले करता हूँ। अगर आ जाता है तो इसको उड़ा दूंगा कट के। ठीक है, दूसरा चलाऊंगा। देखिए यहाँ पर चल रहा है।
चलिए अभी एक दूसरा सॉन्ग को प्ले करते हैं। बढ़िया क्वालिटी, बढ़िया। हेडफोन यूज कीजिए। एसके रिमिक्स नंदकुमार सिंह। हिल रहा है भाई, हिल रहा है एकदम, बॉक्स हिल रहा है। दोस्तों इतना टेस्टिंग काफ़ी है। तो मैंने आप लोगों को दिखा दिया दोस्तों, इसका साउंड टेस्टिंग बढ़िया तरीके से एकदम लाजवाब काम कर रहा है दोस्तों। तो अगर आप लोग चाहे तो इसका पीसीबी भी ले सकते हैं और कंप्लीट बोर्ड भी ले सकते हैं। इसका हीट सिंक वगैरह देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छा बढ़िया क्वालिटी का हीट सिंक है। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, खुश रहिएगा, अच्छा रहिएगा और एक तरीका मेरे चैनल सैंडी यूट्यूबर दोस्तों। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। टाटा।